ये है अमेरिका का बनाया हुआ 5th जनरेशन का F-35 फाइटर जेट, जो कि दुनिया में सबसे एडवांस फाइटर जेट में से एक है। इस फाइटर जेट की सबसे खास बात यह है कि ये कन्वेंशनल टेक ऑफ के साथ साथ वर्टिकल टेक ऑफ करने में भी सक्षम है। इस फाइटर जेट में JSF एलिमेंट इंस्टॉल किया गया है, जो कुछ इस तरह से डिज़ाइन किया गया है कि पायलट की हेड के मूवमेंट की डायरेक्शन को मशीन गन की डायरेक्शन में पॉइंट करेगा। सिर्फ इस हेलमेट की कीमत $4 मिलियन यानी 3 करोड़ रुपए का सिर्फ हेलमेट है। दुनिया का सबसे एडवांस फाइटर जेट होने के साथ साथ इसकी कुल कीमत भारतीय रुपयों में 900 करोड़ रुपए है। इतने रुपयों में 10 MiG-29 फाइटर जेट आ जाएंगे। आज के लिए बस इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में।